ਜੀ ਆਪਾਂ ਫਾਜ਼ਿਲਕਾ ਜ਼ਿਲ੍ਹੇ ਦੇ ਪਿੰਡਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਏ ਹੋਏ ਆ ਤੇ ਪਾਣੀ ਦਾ ਤੁਸੀਂ ਵਹਾਂ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪਾਣੀ ਆ ਤੇ ਐਨ ਡੀ ਆਰ ਐਫ ਦੀਆਂ ਟੀਮਾਂ ਇੱਥੇ ਲੋਕਾਂ ਤੱਕ ਜਿਹੜੀ ਰਾਹਤ ਕਾਰਜਾ ਉਹ ਪੂਰੇ ਕਰ ਰਹੀਆਂ ਨੇ ਹੁਣ ਜਿਹੜਾ ਮੱਕੀ ਦਾ ਆਚਾਰ ਲੈ ਕੇ ਜਾ ਰਹੇ ਆ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਉੱਥੇ ਫਸੇ ਹੋਏ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਲੈ ਕੇ ਆ ਰਹੇ ਆ ਤੇ ਆਪਣੇ ਨਾਲ ਸਰਨੇ ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਾਉਣੇ ਆ ਨਮਸਕਾਰ ਜੀ नमस्कार भाई सर क्या नाम है आपका मैं इंस्पेक्टर त्रिलोक सिंह मेहता थर्टीन एन डी आर एफ से हूँ हम लोग यहाँ पर पिछले छः दिन से यहाँ आए हुए हैं लोगों को रेस्क्यू कर रहे हैं हम लोग साथ, -साथ जो भी जिसको अनाज वगैरह देना है डिस्ट्रीब्यूशन कर रहे हैं वो भी कर रहे हैं और जैसे जैसे लोग बता रहे हैं यहाँ के सरपंच जी हैं हमारे प्रोटेक्शन के लिए पुलिस वाले आ रखे हैं ये लोग भी हमको गाइड कर रहे हैं भाई इस बस्ती में ये कर लेके जाना है हम कर रहे हैं मतलब जितनी अपनी तरफ से हो हम बेस्ट कर रहे हैं सर हालत कैसी है यहाँ पे कितना हालत उतना क्रिटिकल नहीं है कई कई जगह पे है लेकिन लोग बाग अपना मतलब ठीक है अपने घरों में लेकिन अगर ये सेवा अगर सही टाइम पर अगर नहीं देंगे तो ये हालत मुश्किल हो सकती है कि कई लोग फंसे हुए हैं किसी के घर में खाने के लिए नहीं है और ये गाय भैंस जितने भी हैं उनके लिए भी चारा ले जा रहे हैं तो यहाँ की हैं पंजाब की बहुत अच्छा काम कर रही है लोगों को क्या अपील करना चाहेंगे जो राशन लेके आ रहे हैं पंजाब के कोने कोने से क्या कहना चाहेंगे आप लोग मैं लोगों को ये बोलना चाहूँगा कि लोग हताश ना हुए घबराए ना सरकारें लगी हुई हैं अपने काम में बहुत से लोगों को मैं देखा यहाँ नारेबाजी कर रहे हैं वो गलत है उसमें क्या है हौसला टूटता है जो सेवा कर रहा है उसका भी टूटता है साथ साथ हम लोग काम करते हैं हमारे भी हौसले में फर्क पड़ता है मैं लोगों से यह अपील करना चाहता हूँ कि आप लोग सहयोग करें शांति बनाए रखें हम लोग आप लोगों की सेवा के लिए आए हैं भारत सरकार ने हम लोगों को इसलिए भेजा हुआ है यहाँ पर जरूरतमंद लोगों की मदद की जाए जी सर uh, क्योंकि कई वीडियो आई थी कि एन है जो वो राशन नहीं लेके जा रही पर यहाँ पे आप देख सकते हो जो साइलेज है मक्की का वो पशुओं के लिए लेके जा रहे हैं और uh, हर घर तक जो सामान है वो पहुँचाया जा रहा है थैंक यू सर थैंक यू सर थैंक्स